गंगरेल रोड ग्राम मरादेव के पास भीषण सड़क हादसा हुआ है, जिसमें एक कार पेड़ से टकरा गई थी। बताया जा रहा है कि स्कूटी को ठोकर मारने के बाद कार सड़क के नीचे उतरकर पेड़ से टकराई है। हादसे में 2 लोग घायल भी हुए हैं। आपको बता दें कि रविवार की शाम यह हादसा गंगरेल क्षेत्र के ग्राम मरादेव के पास हुआ था, जब एक कार गंगरेल की ओर से रुद्री की ओर आ रही थी। इसी बीच स्कूटी सवार 2 युवकों की स्कूटी से कार जोरदार टकराई और सड़क के नीचे उतरकर पेड़ से टकरा गई थी। हादसे में स्कूटी सवार दोनों युवक घायल हुए हैं, जो जबलपुर क्षेत्र के रहने वाले बताए जा रहे हैं। जिसके बाद घायलों को वरदान एम्बुलेंस के शिवा प्रधान और साथियों राहगीरों की मदद से जिला अस्पताल लाया गया, जहां उनका उपचार जारी है। इधर घटना से इलाके में सनसनी फैल गई थी। वहीं हादसे की सूचना पर पुलिस भी मौके पर पहुंची और कार को सड़क के नीचे से ऊपर निकालने की जुगाड़ में लगी रही।